आए हम आपको बच्चों की सैर कराते हैं, बच्चों के बारे में बताते हैं। गीची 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 गीची। इनके स्प्रिंग लगा हुआ, देखें आगे से मारते हैं। ये ईरानी बच्चे हैं, अभी देखिएगा। पीप टीप चुप किची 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 गुदी गुदी करो इसको भाई। किची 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 चुप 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 कर। आ जाओ किड्स, आ जाओ सारे बच्चों, पाकिस्तानी, इंडियन, सारे यूरोपियन किड्स आ जाएं, बच्चे आ जाएं, सारी दुनिया के बच्चे आ जाएं। देखें भाई कितने बड़े बड़े किड्स हैं ना। ये कबूतर हैं, पीजन के बच्चे हैं, किड्स हैं किड्स। ओह टिंग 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 टिंग। ये देखें कैसे इनमें स्प्रिंग लगा हुआ, देखिएगा इसको, देखिएगा। लुक एट हिम, ओह माय गॉड। चलो ओए चलो, इस उम्र में मार रहे हैं, देखें जस्ट 1 वीक, 1 हफ्ते के बच्चे हैं, ये 9 या 10 दिन के, 1 वीक, दे आर फाइटिंग, दे वांट टू फाइट। ओह माय गॉड, ओह टिंग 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 टिंग। ये देखें कैसे आगे से मारने के लिए, ये देखें। अब ये समझते हैं कोई चीज़ इन पे हमलावर हो रही है, वो ये आगे से फाइट करने के लिए। इनके माँ बाप भी ऐसे ही हैं। They want to fight with me, and they are thinking that someone is fighting with them, and nobody is gonna fight with them, but they think that they fight by their self and they can defense. Ooh la la. Don't fight with me, okay? Hey kids, why are you fighting with me? I don't wanna say something to you, I don't wanna fight with you, but you guys are gonna fight with me. It's not good. Why do you wanna fight with me? Oh my god, oh my god, my god, oh my god. ये देखें, ये इस पे हमला करती है, ये खाने के लिए। देखें ये 1 वीक के बच्चे हैं और कैसे आगे से मारते हैं, ये लड़ने की कोशिश करते हैं। किंको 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 टिंग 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 टिंग। चलो इनको गुदगुदी करें, पिंग पिंग। ओए तो मारते मुझे हो यार। देखें इनके विंग्स हैं, छोटे छोटे किड्स हैं, लाइक चिक। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। कहाँ जा रहे हो? चलो अंदर जाओ, चलो अंदर बैठो, चलो चलो इससे बाहर निकलो, चलो चलो, क्या इससे बाहर निकलो, चलो घूमो घूमो। Could you walk? No? Why are you scared? Don't be scared, okay? टंग टंग, डरो मत। बिल्ली आई, इधर चली गई। बिल्ली आई, यहाँ घुस गई। बिल्ली आई। बिल्ली कहाँ से आई? बिल्ली आई तो आपको ले जाएगी, बिल्ली को नहीं छोड़ते आपको। Don't be scared, डरो मत। ये देखें भाई, ये ईरान में देखे जा रहे हैं इस वक्त, इंडिया में देखे जा रहे हैं, पूरे इंडिया में, पूरे पाकिस्तान में, पूरे अफगानिस्तान में ये ईरानी कबूतर के बच्चे हैं। बहुत प्यारे पीजन 1 वीक पिजन्स किड्स, 1 हफ्ते के बच्चे हैं ईरानी कबूतर के, और ये आगे से फाइट करते हैं। देखें, दे आर गोना फाइट। ओह चलो अभी रेस्ट करो, ठीक है? टेक रेस्ट, ओके बाय। चलो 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 चलो, where's your house?
Go inside. Don't stay here, okay? Chalo, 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 chalo. Bye bye. We'll meet you. We'll meet you. ओ अपने घर में आके बदमाशी कर रहे हो. चलो चलो अपने घर चलो. Where's your house? चलो चलो ऊपर जाओ. चलो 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 ऊपर जाओ ऊपर जाओ. चलो. This is your house. Okay, I will clean it. Okay, this is too much dirty. Just in 2 days. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Now look them. Okay, bye bye.